अगर ये 3 कुत्ते आपके पास हैं तो कोई आपको छू भी नहीं सकता। और आखिर वाला सब कुत्तों का बाप है। नंबर 3, रॉटवीलर। अपने भारी शरीर और शक्तिशाली जबड़े के लिए जाना जाता है। क्रोधित होने पर यह गंभीर रूप से घायल कर सकता है या मार सकता है। कई घातक हमलों में शामिल रहा है। नंबर 2, पिटबुल। अपनी आक्रामकता और लड़ने की ताकत के लिए प्रसिद्ध है। एक बार हमला करने के बाद यह आसानी से नहीं छोड़ता और अक्सर घातक हो सकता है। नंबर 3 से पहले पिटबुल को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब